दोस्तों आपका स्वागत है फिर से मेरे YouTube चैनल सीके स्टडी में। आज हम बात कर रहे हैं इंग्लिश को पढ़ने कैसे सीखे। तो आज मैं साउंड लेके आया हूं बच्चों आपके लिए स का जिसको बोलते हैं स का उच्चारण। इसकी जगह मैं लिख देता हूं स सी ई एंड एस एच। साउंड ऑफ एस सी ई एस एच का साउंड में कैसे पढ़ते हैं इसका लेके आया हूँ। पहला वर्ड हम एस से शुरू कर रहे हैं। एस को हम प्रोनाउंस करते हैं बच्चों, प्रोनाउंसिएशन करते हैं स को बोलते हैं। देखो बच्चों स, तो स जो है देखो एस यू एन सन है, तो ये स है, तो ये हो गया सन। सन मतलब सूरज हो गया। इसी तरह से एस ए एल यू टी ई सैल्यूट। सैल्यूट सैल्यूट का मतलब होता है सलाम करना या सलाम। इसी तरह से है सेल ये सेफ्टी, एस ए एफ ई टी वाई सेफ्टी। सेफ्टी का मतलब होता है सुरक्षा, एस ए एफ ई टी वाई सेफ्टी। देखो यहाँ पे बच्चों मैं आपको इंग्लिश के साथ साथ वोकेबलरी भी समझा रहा हूँ ताकि आपके वर्ड पावर भी बढ़ेगा। उसके बाद है सटायर, इसको बोलते हैं सटायर। सटायर इसको बहुत लोग बच्चे स्टायर पढ़ देते हैं, स्टायर नहीं होता, ये सटायर होता है। सटायर का मतलब होता है व्यंग। सटायर सटायर का मतलब होता है व्यंग। उसी तरह से अगला वर्ड है सेल्टर्न, इसको बोलते हैं सेल्टर्न, एस ए टी यू आर ई एन। देखो ये है टी यू आर एन टर्न, टर्न ये है। अब ये आ गया एस ए सेल्टर्न। सेल्टर्न मतलब होता है शनि ग्रह। उसी तरह है साल्ट, सोल्ट बोलते हैं इसको बहुत लोग, सोल्ट साल्ट, तो एस ए एल टी सोल्ट। सोल्ट मतलब होता है नमक। उसके बाद है स्वीट, एस डब्ल्यू डबल ई टी स्वीट। स्वीट मतलब होता है मीठा। उसी तरह है स्वेट, एस डब्ल्यू ई ए टी स्वेट। स्वेट मतलब होता है पसीना। देखो यहाँ पे ई और ए का फर्क है बच्चों, तो स्वीट मीठा, स्वेट पसीना, ठीक है। उसके बाद आया है एस स का ही दूसरा उच्चारण है सीई। सीई को भी स पढ़ते हैं। अब आपको ये पता नहीं होता तो आप गलत पढ़ते हैं, इसीलिए मैं बता दे रहा हूँ पीई ए सीई। अब देखो यहाँ पे लास्ट में सीई है, इसको क्या पढ़ोगे स बोलेंगे तो पीस। पीस का मतलब होता है शांति। उसके बाद है आइस, देखो यहाँ पे भी सीई है, इसको स पढ़ते हैं आइस। आइस आइस मतलब हो जाता है बर्फ। उसके बाद है सेल, सी ई डबल एल सेल, इसको स है और डबल एल लग गया तो सेल। सेल मतलब हो गया सेल। इसी तरह से है सेंटर, एस सी ई एन टी ई आर सेंटर। सेंटर का मतलब होता है केंद्र बिंदु, जो बिल्कुल किसी भी गोले के बीच में जो होती है बिंदी, इसको बोलता है सेंटर, केंद्र बिंदी। इसको बाद है सेंचुरी, सेंचुरी सेंचुरी, ठीक है सेंचुरी सेंचुरी। इसको सेंचुरी मतलब होता है सदी या शतक मार देते हैं जब बोलते हैं सेंचुरी, तो एस सी ई एन टी यू आर वाई सेंचुरी। उसके बाद नाइस, एन आई सी ई नाइस। नाइस का मतलब हो जाता है अच्छा। उसके बाद है बच्चों एस एच का रूप, एस एच भी होता है, उसको भी सब पढ़ते हैं, जैसे शर्ट, एस एच आई आर टी शर्ट। देखो एस एच है फिर भी सब बोल रहे तो शर्ट। शर्ट का मतलब हो गया कमीज। उसके बाद है फिश, एफ आई एस एच फिश, एस एच है सब बोले फी फिश। फिश मतलब मछली, इस तरह से। उसके बाद है शेल्टर, एस एच है स हो गया, ई लग गया, से हो गया, ल टी ई आर ल शेल्टर। शेल्टर का मतलब होता है घर या आश्रय। उसके बाद है सूट, एस एच डबल ओ टी सूट। सूट मतलब होता है गोली मार देना, एस एच है फिर से स होगा। उसी है ट्रेस, टी आर ए एस एच, ये तो ट्रे हो गया, स हो गया तो ट्रेस। ट्रेस मतलब होता है कचरा, ट्रेस। ट्रेस मतलब होता है कचरा। उसके बाद टी आई ओ, टी आई ओ भी हो गया, उसका मतलब ये है कि उसका इंग्लिश क्या होगा स होगा। जैसे देखते हैं नेशनल, देखो यहाँ पे ये इंग्लिश आ गया, इसका स होगा एन ए ने स न नेशन है ये नेशन, एन ए टी आई एन नेशन। नेशन मतलब होता है राष्ट्रीय। इस तरह से रेशनल, ये हो गया रेस, इसको स बोलेंगे तो रेशनल, रेशनल। इस तरह से रिएक्शन, रिएक्शन में ये वाले को स बोलेंगे तो रिएक्शन, रिएक्शन। रिएक्शन मतलब होता है प्रतिक्रिया। उसके बाद इसी तरह से उसका एग्जांपल ले लिया हूं एक्शन, इसको स बोलेंगे तो एक्शन, तो ये हो गया एक्शन। एक्शन मतलब होता है कार्य। दूसरा है डिक्शन, डी आई से डिक हो गया, ये वाला स हो गया एन्ना, डिक्शन। डिक्शन का मतलब हो जाता है यहाँ पर लिख दिया बोलने का ढंग। जब बोलने के ढंग को क्या